वैज्ञानिकों ने जमीन में इतना गहरा छेद किया कि नीचे से चीखें आने लगी। 1970 में रूस के वैज्ञानिकों ने धरती की गहराई जानने के लिए कोला सुपर डीप बोरहोल नाम का प्रोजेक्ट शुरू किया। उन्होंने ड्रिल करते हुए 12 किलोमीटर नीचे तक पहुंच गए, इतनी गहराई जितनी किसी इंसान ने कभी नहीं खोदी थी। लेकिन जब ड्रिल मशीन ने अजीब आवाजें रिकॉर्ड की तो वैज्ञानिकों ने कहा, हमें नीचे से इंसानों जैसी चीखें सुनाई दी। कुछ ने कहा, ये नरक का दरवाजा है। लेकिन जो रिकॉर्डिंग सामने आई वो किसी भी इंसान की रूह हिला देने के लिए काफी थी। इस आवाज को कान लगाकर गौर से सुने।